ई वाई आ जाता है और ई वाई से पहले के आ जाए तो इसे हम के ई वाई पढ़ेंगे। के और भी शब्द हैं जैसे मंकी, डंकी, हॉकी, और तुमने देखा होगा हॉकी की मीन्स चाबी होती है। हॉकी की भी जो है शेप बिल्कुल चाबी जैसी होती है, मुड़ी हुई होती है नहीं होती है। तो इस तरह से जब ई वाई आता है अर्थात यूं मान लो कि वाई आर एल और डब्ल्यू ये तुम्हारे सेमी बाउल्स हैं, तो इनके साउंड याद रखने हैं तुम्हें। अब इसके बाद आता है दूसरा। अब जैसे मान लो दूसरे नंबर पर हमने लिया ई के बाद आर आ जाए, क्या आ जाए, ई के बाद आर आ जाए और इससे पहले कोई कंसोनेंट आ जाए, सी फॉर कंसोनेंट, तो इसका साउंड अर होगा। क्या होगा, अर। जैसे कटर, बटर, हर, HER हर, और भी साउंड तुम्हारे हो सकते हैं इस तरीके से, पर इत्यादि हो सकते हैं तुम्हारे, अनेक साउंड होंगे। मतलब ई आर आने पर हम इसको अर पढ़ेंगे। अंडरस्टैंड। अब मान लीजिए वाई आर एल डब्ल्यू, अब डब्ल्यू आता है, क्या आता है, ई के बाद डब्ल्यू आता है तो इसको हम यू पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे, यू। जैसे हमने लिया जैसे एन प्लस ई डब्ल्यू, ये कंसोनेंट हो गया तुम्हारा। एन, एन का मतलब ना है और इसका मतलब क्या है, यू। क्या है, यू इसमें जुड़ जाएगा तो या के हिसाब से पढ़ लोगे तो ये हो जाएगा न्यू। क्या हो जाएगा, न्यू। क्या हो जाएगा, न्यू। ऐसे ही अनेक शब्द बनेंगे, सीयू, ड्यू, फ्यू, न्यू। इस तरह से इसका साउंड हो जाएगा तुम्हारा यू। न्यू, सीयू, फ्यू, ड्यू, न्यू। अंडरस्टैंड। अब आगे आ जाओ, तुम्हारा आता है ये तीसरा साउंड था तुम्हारा, कौन सा था, वाई आर एल डब्ल्यू, वाई आर एल डब्ल्यू। कैसे भी ले लो क्रम में, कौन कौन सा हो गया तुम्हारा, वाई का हो गया, डब्ल्यू का हो गया और आर का हो गया, एल का और रह गया। किसका रह गया, अब इसमें क्या करेंगे, जैसे कंसोनेंट लिया हमने यहां पर ई लिया और एल लिया, तो सिंगल एल नहीं डबल एल लेके चलोगे तुम। तो मान ली कंसोनेंट यहां पर सी है तुम्हारा, तो ये हो जाएगा तुम्हारा सेल। क्या हो जाएगा, इसको सेल पढ़ेंगे। सी के बाद ये आता है तो स का उच्चारण होता है SELL। आया समझ में आया ना, TELL टेल, HELL हेल। ऐसे अनेक शब्द हो जाएंगे तुम्हारे। वाई आर एल डब्ल्यू, ये साउंड तुम्हारा क्लियर हो गया, इतना समझ आ गया। अब इसके बाद कल बताएंगे आपको, ठीक है ना।